ये लीजिए आपका पार्सल। इसमें क्या है? खोल के देख लीजिए। आज मेरे घर एक पार्सल आया है, उसको आज हम खोलेंगे, इसलिए देखते हैं उसके अंदर क्या है। ये तो बहुत बड़ा लग रहा है गाइस। अरे वाह, इसमें तो बर्ड हाउस है। देखिए गाइस कितने अच्छे हैं। देखो ये तो दो हैं। इनका कलर भी बहुत अच्छा है। ये लकड़ी के भी बने हुए हैं। देखो इनकी खिल्ली कितनी अच्छी। इससे हम कहीं भी टांग सकते हैं। ये बहुत अच्छे से चिड़िया आराम से रह सकती है। तो बाय फ्रेंड्स।